Hello everyone, welcome back to my channel. In today's video, we are going to discuss Horace, who was born on 8 December 65 BC and was died on 27 November 8 BC. So, we are going to discuss his one of the very famous poem, Ars Poetica. Ars Poetica, or the Arts of Poetry, is a poem by Horace in which he advised poets on the art of writing poetry and drama. So basically Arts Poetica में Horace ने poets को ये advices दी हैं कि आप जो poetry लिखते हो या drama लिखते हो तो उसमें एक art होना चाहिए. The Arts Poetica has exercised a great influence in later ages on European literature, notably on French drama. The Ars Poetica was first translated into English by Thomas Strand in 1566 and then by Ben Jonson in 1650. Roman lyric poet, satirist and critic Horace was one of the leading poets of the Augustus age. His real name was Quintus Horatius Flaccus. Horace can be regarded as the world's first autobiographer because in his writing he tells us far more about himself, his character, his development, etc. Arts Poetica. Horace, Arts of Poetry is really a culmination of many critical activity of the Augustan age. Basically, Horace ke jo arts और पोएट्री में बहुत सारा ऐसा एक्टिविटी था जो उस टाइम के अगस्टन एज में अगस्टन पीरियड में जो चल रहा था. ही हैज गिवन नॉट ओनली थियरी ऑफ पोएट्री एंड ड्रामा बट ऑल्सो अ नंबर ऑफ प्रिंसिपल एंड परसेप्ट्स. सो हॉरेस ने ना कि सिर्फ थियोरी ऑफ पोएट्री एंड ड्रामा को के बारे में बताया है, ऑल्सो बहुत सारे प्रिंसिपल्स, बहुत सारे परसेप्ट्स के बारे में भी बताया है. Among Roman, he is one of the most significant exponent of classical. तो classical time में Roman में, ठीक है, Roman period में classical time में Horace को एक बहुत अच्छा significant exponent माना जाता है, बहुत अच्छा figure माना जाता है. Ars Poetica is written in hexameter verse. It has a great influence on French drama. In this, a poem demands. So basically, Ars Poetica में बताया जा रहा है कि एक अगर poem है तो वो क्या क्या demand करता है. Unity to be secured by harmony. Voice choice of subject is needed. Style must be appropriate to theme. According to Horace, these model of poetry best found in Homer's poetry. So, एक poem में ये सारी चीजें होनी चाहिए. Subject जो होना चाहिए वो wise होना चाहिए. ऐसा नहीं कि कुछ भी हमने subject पकड़ लिया और हम उस पर लिखे जा रहे हैं. एक बहुत useful, thoughtful होना चाहिए, ठीक है. Style जो होना चाहिए वो poem का बिल्कुल theme के appropriate होना चाहिए. और हॉरेस ये भी कहते हैं कि जो बहुत सारे मॉडल हैं ये उनको कहाँ मिलते हैं, होमर्स की जो पोएट्री है उसमें बहुत सारे उनको ये मॉडल मिलते हैं. सम ऑफ द टेक्स्ट ऑफ आर्स पोएटिका वॉज इन अ कैजुअल टोन आर देर आर ऑल्सो सम टेक्स्ट देर आर ऑल्सो सम प्रिंसिपल टू विच आर्स पोएटिका वॉज The relationship of poet to his work, मतलब अगर कोई poet कुछ भी ऐसा लिख रहा है तो उसका जो उसके work है उसके साथ एक बहुत अच्छा bonding, एक बहुत अच्छा connection होना चाहिए. The moral and social function of poetry, so कोई भी अगर एक poem है, poetry है तो उसका एक function होना चाहिए, socially हो, morally हो. The contribution of an audience and awareness of literary history, किसी भी एक लिटरेरी हिस्ट्री के बारे में अवेयरनेस लाए लोगों के दिमाग में, लोगों के सोच में. हॉरेस एम्फेसिस ऑन द मोरल फंक्शन ऑफ लिटरेचर. अकॉर्डिंग टू हॉरेस, अ पोएट्स क्वालिफिकेशन आर कॉमन सेंस,
adherence to high ideas, knowledge of character, lofty mission, above all willingness to listen to the criticism and to improve by that criticism. So हॉरेस का ये भी मानना था कि कोई अच्छा पोएट उसका क्वालिफिकेशन क्या क्या होता है. एक उसका कॉमन सेंस बहुत अच्छा होना चाहिए, हाई आइडियाज उसके माइंड में आने चाहिए, ठीक है, जो पर्टिकुलर कैरेक्टर्स होते हैं उनके बारे में प्रॉपर उसको पकड़ होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए. और इनके साथ साथ अगर उन किसी के काम में क्रिटिसिजम्स आते हैं, कोई इसे क्रिटिसाइज करता है, तो उस पोएट को उस क्रिटिसाइज को लेना चाहिए और अपने पोएट में अपने काम में और इन्हांस करने चाहिए. उन सारे क्रिटिक्स को समझना चाहिए कि कहाँ गड़बड़ी हो रही है, क्या गलती हो रही है, और इन सबसे उसे और अपनी पोएट्री को इन्हांस करनी चाहिए. हॉरेस बिलीव दैट द प्रिंसिपल वे ऑफ राइटिंग करेक्टली इज विजडम. हॉरेस सेज दैट अ हाई डिग्री ऑफ रियलिज्म इज डिमांडेड फॉर द पोएट. लिटरेचर शुड बी प्लीजिंग एंड पर्पसफुल एंड मोरल. सो हॉरेस के अकॉर्डिंग एक पोयम लिखने का एक प्रिंसिपल वे था विजडम, ठीक है, एंड लिटरेचर उसके उनके हिसाब से प्लीजिंग होना चाहिए, पर्पसफुल होना चाहिए, मॉरली होना चाहिए. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फ्रीक्वेंट थीम्स ऑफ हिज ओथ्स एंड वर्स एपिस्टल्स आर फ्रेंडशिप, लव, फिलोसफी एंड द आर्ट ऑफ पोएट्री. सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो लेक्चर. थैंक यू एवरीवन.